तो रशिया की तरफ से हाल ही में बताया गया है कि यूक्रेन और यूके मिलकर उनका मिग 31 एयरक्राफ्ट चोरी करने की तैयारी कर रहे थे, वो भी एक हाइपरसोनिक मिसाइल के साथ। लेकिन रशियन एजेंसीज ने इस हाईजैक को होने से पहले ही रोक दिया। हालांकि 1976 में रूस का मिग 25 फॉक्सबैट एक बार चोरी हो चुका है, वो भी उन्हीं के पायलट विक्टर बेलेंको के द्वारा, जो बिना अनुमति के जापान होकाइदो में लैंड करा दिया था। और अमेरिका ने मिग 25 को खोल कर पूरी तरह स्टडी किया और फिर पार्ट्स वापस भेजे। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक रशियन पायलट को इस काम के लिए $1 मिलियन और उसकी फैमिली को सिटीजनशिप तक ऑफर की गई थी।